एक घने जंगल में एक चिड़िया अपने घोंसले में अंडे देकर बहुत खुश थी। लेकिन जंगल में एक चालाक सांप रहता था जो बार बार अंडों को ढूंढ कर खा जाता। हर बार चिड़िया दुखी होकर नया घोंसला बनाती, मगर सांप उसकी मेहनत पर पानी फेर देता। एक दिन चिड़िया ने ठान लिया कि इस बार वह अपनी बुद्धि से अंडों को बचाएगी। उसने पेड़ की मोटी डाल पर दो घोंसले बनाए। एक घोंसला असली था, जिसमें उसके अंडे थे, उसने उसे पत्तों से ढक दिया। और दूसरा बिल्कुल वैसा ही नकली घोंसला उसने थोड़ी दूरी पर बना दिया। दोनों घोंसले इतने समान दिखते थे कि कोई भी तुरंत पहचान न पाए। जैसे ही सांप आया, उसने गंध सूंघकर नकली घोंसले तक पहुंचने की कोशिश की। उसे लगा यही असली घोंसला है। वह धीरे धीरे लपक कर उसमें घुसा और निराश हो गया। वह कई बार चक्कर काटता रहा, पर असली अंडों तक नहीं पहुंच सका। कुछ ही दिनों बाद अंडों से नन्हे बच्चे निकले और माँ चिड़िया खुशी से गाने लगी। बाकी चिड़ियों ने भी उसकी तरह ही नकली घोंसले बनाने लगी और अपने अंडों को सांप से सुरक्षित रखने लगी। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।